तो यार इस शॉप पर जो है ना कह रहे थे कि भाई 2500 रुपये का सिंगल पीस। जब उन्होंने बात कही तो वो हंस रहे थे कि भाई वो फिक्स प्राइस नहीं है, शायद वो कागन पेशी कर देंगे 2000-1800 तक का ये आपको एक पीस मिल जाएगा। क्योंकि जो बाकी पूरे मार्केट में हर शॉप के पास हर प्रोडक्ट की अलग अलग प्राइस है। छोटा ही मिल जाएगा। रिंग कितने के? पेंट 7000 रुपये का पीस है। 7000 का और पीस। पेन मिलेगा 10,000 का। पे 10,000 का। जो प्लम हेड है बड़ा हमारा बड़ा पेन 6500 रुपये का है, छोटा पेन 2500 का है। बड़ा 650 का, छोटा 2500। प्लम हेड का क्या है? 6000 का। बड़ा पेन 6500 रुपये का है, छोटा 2500 का है।